दोस्तों हमनी पहुंच चुकल बानी पहाड़ी के नीचे। पत्थर अगड़ बगड़ सब लौकता, लेकिन हमनी का बड़ा घर के नीचे आयल बानी जौन पानी के झरना से काफ़ी पानी गिरता। देख सकतानी कितना नीचे हमनी का उतना ऊपर से आयल बानी नीचे और झरना गिरता पानी के वहाँ देखाओ तनी हम नदी के बीचे। तो लाइक कमेंट शेयर में बनल रहा। हम लोग देखी लोग पत्थर के समाज बा आ लाल किशोर भैया आयल बानी साथे देखी और यहाँ का देख रहे हैं, घूमने आए हैं और आप लोगों को दिखाने भी आए हैं। बस आप लोग वीडियो में बनल रहिए। और झरना का पानी देखिए कैसे गिर रहा है मेरे भाई। और अनेकों प्रकार का लोग आया है, लोग सेल्फी मार रहा है। लोग देखिए बहुत ज़बरदस्त पानी गिर रहा है और ये सब कोई सेल्फी मार रहा है। लोग काफ़ी पहुंचा है। लोग देखिए